श्री कृष्ण कहते हैं, किसी भी मनुष्य की परिस्थितियां हमेशा एक जैसी नहीं रहती। सुख हो या दुख, सफलता हो या असफलता, ये सब जीवन के चरण हैं जो आते हैं और फिर चले जाते हैं। इसलिए जब समय अच्छा हो तो अहंकार मत करो, और जब बुरा हो तो हिम्मत मत हारो। जीवन एक चक्र है जो लगातार घूमता रहता है। धैर्य, विश्वास और सही कर्म करने वाला व्यक्ति हर परिस्थिति को पार कर लेता है। श्री कृष्ण यही सिखाते हैं कि समय चाहे जैसा भी हो, मन स्थिर रखो और अपने कर्तव्यों से कभी पीछे मत हटो।